کے یہ، لیکن گردن میں آپ کے آنکھیں کبھی بند ہو بہتر ہے، کیونکہ چکر آتے ہیں، چکر آنا شروع ہو جاتے ہیں، تو یہ اس لیے گردن کی مشقیں آپ نے کی. آپ کسی بھی حالت میں آپ تھوڑی سی اپنے ہاتھوں کو یہ دیکھ یا یوں کر کے یوں، پہلے یہ انگلیوں کو یوں، پھر یہ، اور پھر یہ، یا یوں بھی کر سکتے ہیں. ابھی یہ عام سے ایکسرسائز ہے جو کہ آپ کی صحت کو، آپ کی زندگی کو کہاں سے کہاں تک آپ کی شخصیت کو پہنچا سکتا ہے، کتنا بہتر کر سکتا ہے. آپ تھوڑے سے یہ ایکسرسائز کریں گے، اس کا عادی کریں گے اپنے آپ کو. یہ دیکھ، یہ دیکھ، یہ آپ چاہے آفس میں کیوں نہ، چاہے کہیں پہ بھی ہو، پسینہ اگر آئیں گے آپ کو تو بھی کوئی بات نہیں، تو کیا فرق پڑتا ہے پسینہ آگے. آپ رول آن لگایا کریں، وہ ڈیو رول، تو کوئی آپ کو اسمیل بھی کچھ نہیں آئیں گے. کچھ آپ باڈی سپرے ساتھ رکھے بے شک، تاکہ اگر پسینہ آئے تاکہ آپ کو اسمیل نہیں آئے. جو یوگا کرتے ہیں لوگ اس کو اس سے اسمیل نہیں آتے، کیونکہ یہ ایکسرسائز کرتے ہیں کیونکہ اس کی باڈی سے زہریلی مادے نکل جاتے ہیں، اس کی وجہ سے جو ہے نا انسان کی باڈی بالکل فریش تر تازہ رہتے ہیں. تو پھر یہاں سے اسمیل آنا، یہاں سے اسمیل آنا، یا پاؤں سے آنا، یہ نہیں ہوتے. بہرحال اس علاقوں میں جو ہے پاکستان میں تھوڑا سا یہ دیکھیں ایکسرسائز. آپ نے یوں کیا، یوں اور کلاک وائز، اب پھر اینٹی کلاک وائز آپ نے گھمائے ہاتھوں کو. تو بات یہ ہے کہ پھر آپ یہ دیکھ، یہ آپ ایزیلی حالت میں بیٹھ کر تمام ایکسرسائزز کر سکتا ہے. تھوڑی دیر میں، تھوڑی دیر لگائیں، کوئی بات نہیں ہے، کچھ نہیں، کچھ نہیں ہوگا اس. یہ دیکھ، اور پھر آپ یہ دیکھ، یہ بہت ایزی، بہت ایزی، کچھ نہیں. آپ کو کسی بھی وقت پریشانی نہیں، آپ کسی بھی وقت آپ کر سکتا ہے ایکسرسائز، کسی بھی وقت آپ ایکسرسائز کر. یہ ایک بہترین ایکسرسائز ہے. آپ کی یہ مسلز کو بہت اسٹرانگ ہوں گے، یہ دیکھے آپ کی مسل بہت اسٹرانگ ہو جائیں گے، یوں بہترین. اور آپ پھر ایک بار پھر یوں یوں کر لیں، یہ بہت ایزی ایکسرسائز ہے. یہ دیکھ، یہ دیکھ، یہ دیکھ، آپ اپنے کندھوں کو ایکسرسائز کرا رہے ہیں. اور پھر یہ کلاک وائز اینڈ اینٹی کلاک وائز، یہ یہ. اور پھر آپ جس طرح کے پچھلے پروگرام میں میں نے آپ کو بتایا تھا، پھر آپ تھوڑے سے آگے آ سکتے ہیں، یہ نیچے آئیں، پر جائیں، یہ ایکسرسائز ہے. اور بہترین آپ کو کمر کو نیچے رکھیں، تھوڑی سی کمر یوں رکھیں، سر کو یوں رکھیں، اور کولوں کو باہر نکالیں. یہ دیکھ، یہ چھوٹے چھوٹے ایکسرسائز آپ کو دوبارہ پھر یہ دیکھیں. ایک کرسی کا ایکسرسائز، اور آپ گھر بیٹھے، آفس میں بیٹھے، کہیں پہ بھی، کوئی خاص لباس، کوئی خاص انوائرمنٹ کی ضرورت ہی نہیں، آپ کسی بھی وقت یوگا یہ ایکسرسائز کر سکتے ہیں. عام ایکسرسائز ہے، اور اس کے فائدے جب آپ فیوچر میں دیکھیں گے تو آپ ضرور کریں گے. یاد رہے میں نے بار بار کہتا ہوں کہ ہمارا فزیک پاکستان کے لوگوں کے، انڈین لوگوں کے، اس کی فزکس ایسی بنی ہوئی ہے جو کہ عمر بڑھتے ہیں ان کے وزن بھی آہستہ آہستہ ساتھ ساتھ بڑھ جاتا ہے. عمر بڑھنے کے ساتھ ساتھ وزن بھی بڑھتے جاتا ہے، پیٹ یوں باہر نکل آتے ہیں اور وہ اتنا ہو جاتے ہیں، اور اس کے جو ہے نا یہاں پر اتنے اتنے وہ گوشت بن جاتے ہیں، پاؤں یوں ہو جاتے ہیں، یہاں پر یوں نکلتے ہیں، تو وہ عجیب سا لگتا ہے، بہت عجیب ہوتا ہے. یاد رہیں آپ کو خوبصورت بننا ہے، آپ کو بہت بہترین بننا ہے، بہت اچھا شخصیت ہو آپ کو، بہت طاقت ہو آپ میں، بہت انرجی ہو آپ میں، تو یوں ایکسرسائز کرتے رہیں. اس سے کوئی نقصان نہیں ہے، کوئی خرچہ نہیں ہے، کسی قسم کی کوئی خرچہ نہیں ہے اس پہ. تو آپ یوں ایکسرسائز کرتے رہیں، اور پھر آپ تھوڑے سے باڈی کو یوں آپ گھما سکتے ہیں کرسی پہ بیٹھے ہوئے، کمر گردن سیدھا ہے. یہ دیکھ،
कमर गर्दन सीधा है, हाथों को आरामदेह हालत में यहाँ पर रखें और जो आप बॉडी को घुमाएं और फिर एंटी क्लॉकवाइज ये आम से एक्सरसाइज, कोई भी बच्चा हो बच्ची हो बड़ा हो बूढ़ा हो कोई भी हो जवान हो मर्द हो औरत हो कोई भी ये एक्सरसाइज कर सकता है और बेहतरीन नतायज दलख्वाह हासिल कर सकते हैं। और ये एक्सरसाइज के अलावा आप अपने अगर जगह है तो इतना एक्सरसाइज काफ़ी है, लेकिन अगर जगह है आपके पास कुछ और एक्सरसाइज मज़ीद आप करना चाहते हैं और अपने आप को बड़ा सा हेल्थ का ख्याल रखना चाहते हैं तो थोड़े से पाँव को खोल लें, इतना तक बेशक खोल लें आप पाँव को, यू आप आराम से यू जाए नीचे तक यू इस बहुत ईजी हालत ये और इसी तरह आप थोड़े से और पांव खोल सकते हैं फिर आप यू कर सकते हैं दूसरे साइड पे ये, इससे आपकी ये चर्बी ये खत्म हो जाएंगे ये आप आते हैं और वैसे पांव को यहाँ को भी वर्जिश मिलते हैं और सारे पांव को वर्जिश मिलते हैं यू आते अच्छा आप ये बेहतरीन एक एक्सरसाइज है। और अगर थोड़े से आप और चाहते हैं ना और मज़ीद थोड़ा सा एक्सरसाइज करना चाहते हैं तो थोड़े से आप पीछे से हाथ रखें यू आप पाँव को थोड़े स्ट्रेट करें यू आप कर लो या कुर्सी पे आप हाथ रखें और यू आम हालत में आप बैठ सकते हैं एक्सरसाइज कर सकते हैं देखें और फिर आप पीछे से अगर कुर्सी पे हाथ रखें तो यू हो गए ना यू इसका एक और एक्सरसाइज है। इसमें से अगर आप कुछ भूल जाए तो कोई बात नहीं, बस एक्सरसाइज कर ले यू यू कभी आप बरामदे में टेरेस पे कहीं पे भी आप खड़े हैं तो आपने आगे अगर आपके आगे आयरन है कुछ भी है या खिड़की के सामने खड़े तो उसको पकड़ लो और यू होता जाए यू करते जाए, मतलब उसको पकड़ा आपने ये समझ लो कि मैंने यहाँ पर एक आयरन है या कुछ भी है मैंने पकड़ी हुई है और मैं यू जाता हूँ उसके यू या खड़ा हूँ या फिर यू ये मसल आपके बहुत बेहतर हो सकता है यू आप बॉडी को ले जाए नीचे लें। अगर आप खड़े हैं तो और बेहतर है कि आप दूसरी एक्सरसाइजेस कर सकते हैं साथ, तो अब मैं आपको खड़ा होने पे भी आपको एक्सरसाइज बताना चाहता हूँ यू खड़ा होकर मसलन कैसे आहिस्ता आहिस्ता यू अपनी जगह पे बस उधर ही खड़े होकर आप वॉक कर सकते हैं आपके अपने पेट के फालतू चर्बी को आप ख़त्म कर सकता है इस तरह के वॉक करते हैं पाँव को ऐसा ऐसा ऊपर ऊपर यू उठाते और साथ को ये देख ये खड़े खड़े होकर आप अपने पेट की फालतू चर्बी को बिल्कुल ख़त्म कर सकता है ये खुलों को आप कम कर सकते हैं और किसी इंस्ट्रूमेंट की ज़रूरत ही नहीं है आपको कि बहुत से बड़े बड़े इंस्ट्रूमेंट्स को आप इस्तेमाल करें तो ये देखिए अपनी जगह पे आप खड़े अपनी जगह पे खड़े मैं थोड़ा पीछे हुआ नहीं नहीं आप अपनी जगह पे खड़े होने ठीक है और यू देख कोई जगह की ज़रूरत नहीं है कोई ख़ास चीज़ों की ज़रूरत नहीं है आपको किसी इंस्ट्रूमेंट की ज़रूरत नहीं है आप घर बैठे बैठे या कहीं भी आप कहीं भी हो आप वहीं पर आप एक्सरसाइज कर सकते हैं या इस वक्त टाइम होता है ऑफिस का और अगर आपके पास अभी इसी वक्त आप अपने ऑफिस में भी आप एक्सरसाइज कर सकते हैं आराम से आप फिर घर जाएं
और घर में मज़े लेंगे और बहुत अच्छा नींद आएगा, बहुत मज़े लेंगे तो, और इस तरह फ्रेश रहेंगे, तरोताज़ा रहेंगे, पुरसकून रहेंगे। ये देखिए अब हम इसको थोड़ा सा स्पीड देंगे, इस तरह के करते करते थोड़े से इसको हम स्पीड देंगे और ये आपका हो रहा है वर्जिश। और हाथों को यूँ रखना बेहतरीन। अच्छा इसको थोड़ा सा तेज़ करेंगे हम, और थोड़ा सा, और थोड़ा, थोड़ी सी और, थोड़ी सी और तेज। हाँ पाँव को ऊपर ऊपर उठा लें, गुड। और फिर हम थोड़े से आगे पीछे, आगे पीछे, आगे पीछे, पाँव को आगे पीछे। और फिर ये देख पाँव को साथ हाथ, ये एक्सरसाइज है बेहतरीन। इतनी जगह में बस आप किसी भी वक्त ये एक्सरसाइज कर सकते हैं और अपना नेचुरल सेहत हासिल कर सकते हैं और बहुत ताकत आप में आ सकते हैं, अपनी मसल्स को खूबसूरत बना सकते हैं, अपनी शख्सियत को खूबसूरत बना सकते हैं और बहुत सी सुकून हासिल करेंगे, खुशियाँ हासिल करेंगे। बजाय इसकी शॉपिंग करते बड़े बड़े खूबसूरत कपड़े पहनने के लिए जाते हैं आप, उससे बेहतर ये है थोड़ी देर के लिए आप एक्सरसाइज करें, थोड़ी देर के लिए आप अपने फ्यूचर पे सोचें और आप हासिल करेंगे नेचुरल हेल्थ, वेल्थ एंड हैप्पीनेस। तो इस तरह दोस्तों दूसरा एक्सरसाइज है इसका, जो कि यानी ये आम एक्सरसाइज है योगा से हार्ट की है, तो ये जो मैं आपको करा रहा हूँ, क्योंकि कुछ लोग कहते हैं कि योगा थोड़ा सा स्लो होता है और ये वो, तो स्लो तो क्या, योगा तो आपके दिमाग की सलाहियतें भी बढ़ा देते हैं, लेकिन ये जो एक्सरसाइजेस है ये वाकई आपको फ्रेश तो करते हैं लेकिन फिजिकली आपको ज़्यादा फिट रखते हैं। योगा दोनों फिजिकली और मेंटली दोनों आपको फिट रखते हैं, सुकून रखते हैं। और वो जो दूसरी एक्सरसाइज बताएं तो इसका ये जो है, एक पाँव को आगे ले जाएंगे और हाथ ऊपर और दूसरा हाथ पीछे ले जाएंगे, फिर आप ये पाँव यूँ उठा कर ना और हाथ को भी यूँ ला कर, ये देखिए सही, फिर ये जंप लगा कर ना इस तरह, इसको ज़रा ज़ोर से आप रखेंगे, हाथों को यूँ यूँ साथ करते ना, इसको ज़रा ज़ोर से आप लेंगे, पाँव को नीचे लेंगे और दूसरा साथ हाथ को भी लेंगे, ये देख ठीक है ये, और ये इसको थोड़ी सी तेज़ी से आप कर सकते हैं, तेज़ी से ये देख, ये एक्सरसाइज है, इसको कंटिन्यू रख सकते हैं और जितना हो सके आप कर सकते हैं, जितना थक जाएं आप बेहतर है। तो अब जो है ना हम दूसरे बैठे बैठे आप बहुत से एक्सरसाइज, सॉरी खड़े खड़े आप और एक्सरसाइज कर सकते हैं, नीचे आना और ये ऊपर जाना, नीचे थोड़ा आना, फिर ऊपर जाना, थोड़ा नीचे आना, ऊपर जाना, ये ऊपर जाना, ऊपर जाना, और यू आप बॉडी को ये घुमाना और फिर यू, ये एक आम एक्सरसाइज है जिसकी वजह से आपकी बहुत से खूबियाँ आते हैं। योगा ना करने से ये एक्सरसाइज बहुत ज़रूरी है। आप किसी पार्क में हो, किसी भी तफरी के कहीं पे भी हो, किसी किनारे में हो, अपने बिजनेस प्लेस में हो, कहीं पे भी हो, आप एक्सरसाइज ज़रूर करें। और मेरा यही ख्वाहिश है कि हमारे मुल्क में तमाम लोग एक्सरसाइज करें, छोटे बच्चे हो, चाहे जवान हो, बूढ़ी हो, मर्द हो, औरत हो, सब एक्सरसाइज करें। हमारे माशरा अच्छे से अच्छे सेहतमंद से सेहतमंद होनी चाहिए। तो प्लीज़
आप एक्सरसाइज करें और कभी ना शर्में, ना शर्माएं एक्सरसाइज करने में, कोई बात नहीं है। आप खुशी खुशी से आप एक्सरसाइज करें और साथ साथ दूसरों को लगाएं एक्सरसाइज पे। सबके सेहत का ख्याल रखें, जिस तरह अपने लिए पसंद करते हैं वो दूसरों के लिए भी पसंद करें।